मोस्टली नेक्स्ट 24 आवर्स में मोस्टली ड्राई वेदर ही रहेगा सभी जगह में। मालकानगिरी कोरापुट जिला के अंदर में एक दो जगह में बारिश हल्का बारिश हो सकता है, बाकी सभी जिला में ड्राई वेदर रहने का चांसेस है। फिर 9 से 14 नवंबर तक सभी जिला में मोस्टली ड्राई वेदर रहने का चांसेस है। वर्तमान आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। तेज पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार खसुची पारद आज बढ़ ठंडा। तेज आगक केउ जिले ठंडार प्रभाव अधिक रही से नहीं संपूर्ण खबर जानीपर भिडियो को शेष पर्यंत देखूँ। किंतु ता पूर्व भिडियो गोटे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबे ऑल पर क्लिक करूँ, जहाद्वारा जब भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल माध्यम आप सर्वप्रथम देखिपारे। तेज चलतु खबर पूरा नजर पकाइबा। तेज सूचना अनुसार आज राज्य में बदल पाग, कमिब ताती, बढ़ ठंडा। स्वाभाविक 2 ରୁ 4 डिग्री पर्यंत कमिब पारद। फल सारा राज्य में शीत अनुभूत होब बोली पूर्वानुमान करछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे सारा राज्य में पश्चिमा झाड़ प्रभाव और ओडिशा को प्रवेश करुवा पूर्व तरंगायित गरम सूक्ष्म वायु प्रभाव कमिब। एसह देशर मध्य भाग में एक गुरुचाप वलय सक्रिय होगा जाउछि, जार प्रभाव में राज्य को उत्तर पश्चिम तथा उत्तर दिगरु सूक्ष्म ठंडा वायु प्रभाव बढ़िबो। तेबे एहार प्रभाव में आगामी 2 दिन मध्य सारा राज्य में रात्रिर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत कमिब। विशेषकर पहाड़िया अंचल कंधमाल, कोरापुट, रायगड़ा, मालकानगिरी, नवरंगपुर, कलाहांडी, गजपति आदि जिले में शीत बढ़िबो। सेपटे पश्चिमा झाड़ प्रभाव में दक्षिण ओडिशार किछि जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही। मयूरभंज, बालेश्वर, केन्दुझर, भद्रक, जाजपुर, ढेंकानाल सह गंजाम, गजपति, कंधमाल, रायगड़ा, कोरापुट एवं मालकानगिरी में हालुका वर्षा हेबो बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना रही। तेबे यह थिला आजिर मुख्य खबर। एमती लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना जानिया पई आम चैनल टी को एबे ही सब्सक्राइब करंतु, पाखरे थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल ऊपर क्लिक करंतु, जहाद्वारा जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आम चैनल माध्यम आप सर्वप्रथम देखिपारे। ब्यूरो रिपोर्ट बी न्यूज ओडिया।